हेलो द वीडियो, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? मैं स्वस्थ हूँ, आप भी स्वस्थ होंगे। तो आज मैं आप लोगों को लाई हूँ खेतों में। तो धान बुनिया दगड़ियो आज भी धान बोआ चले खेतन में कई का बल्द हन कई का ट्रैक्टर हन। तो मिले गाड़ में पर खिंचा रत्ता भी पर खिंचायो। हमारा ट्रैक्टर यहाँ गाड़ में ना रहे इंतजार रो बुनक। यह जंगल पूरे धुमेल सभी तरह बिल्कुल आसमान बंदर हो धुमेल दिखने रहे, बिल्कुल न दिखने आसमान। तो इधर धुंग लग रहा है जंगल पूरा आग लग रहा आखन में जलन होने बहुत दिक्कत होना है धुमेल। तो घड़ियो गड़ बोया मिलो आप जाने घर अब ब्यावश गाँव लगो मेड़ लगा ने गार्डन में मीनाव बहुत मीनाव लगा ने अब बार बार कौन हूँ। तो यह ट्रैक्टर हेलो दगड़ियों, हम जा रहे हैं धान बीन पे उनको पड़ी के डाव और रोड में जो डाव है यो बीज हाथ से बिसो दूसरा बस्ता डाव हुआ बरमाओ। itu daw ko yo dinne iकट्ठा रहती है आज ये दाव हो तो दाव आज बरमाओ।